दोस्तों, अगर आपको शिलोंग घूमना है तो पहुंच जाइए असम के गुवाहाटी स्टेशन। यहाँ के पल्टन बाजार बस स्टैंड से 500 रुपये में शेयर टैक्सी करके पहुंच जाइए शिलोंग। रात भर होटल स्टे करने के बाद जल्दी सुबह पहुंच जाइए लैसलम कैनियन। यहाँ की खूबसूरत वादियों को देखने के बाद पहुंच जाइए शिलोंग पीक। यहाँ से शिलोंग का बेहद खूबसूरत नज़ारा दिखाई देता है। यहाँ से फोटो शोटो करा के पहुंच जाइए एलिफेंट वाटरफॉल। इस वाटरफॉल को देखने के बाद पहुंच जाइए लेडी हाइड्री पार्क। यहाँ रंग बिरंगे फूलों को देखकर आपका हृदय प्रसन्न हो जाएगा। इसके बाद आप पहुंच जाइए वॉर्फ लेक। इस आर्टिफिशियल लेक में आप बोटिंग का आनंद ले सकते हैं और यहाँ से बोटिंग का आनंद लेने के बाद आप पहुंच जाइए उमियम लेक। उमियम लेक यहाँ स्पीड बोट का 200 रुपये में मजा लीजिए। ये रहा आपका